Hello friends, welcome back to my YouTube channel MS Maths. In this video, we are going to discuss about moment generating function. Binomial distribution के इस topic का ये part third है. इससे पहले हमने binomial distribution में की definition, concept, meaning, uses and mean and variance के बारे में हमने first part में देखा है. And उसी के साथ में हमने binomial distribution पे based जो examples होते हैं, उनको हमने second part में पूरा समझा है. नाउ इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन और इट इज एमजीएफ ऑफ बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन. फर्स्ट ऑफ ऑल लाइक हमें पता होना चाहिए कि बाइनोमियल जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो क्या होता है. तो आई एम जस्ट राइटिंग द स्टेटमेंट ऑफ द बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन. दैट इज नथिंग बट व्हेन यू हैव अ फिक्स number of experiment, n is nothing but number of experiment, and that is order of binomial expansion. It is represented as BNP. Now here the thing is important, P is the probability of success. It is nothing but the probability of success, and Q is nothing but 1 minus P, and this is the probability of failure. Okay, so the statement or the definition of the binomial expansion is nothing but the summation xi equals to 0, or either we can start from 1 0 to n for a n fixed experiment, because n is a finite and n is fixed number. Okay, it is fixed, finite keh sakte ho and fixed है. Basically n c x i p power x i q power n minus x i for every n belonging to 0 1 to n, not infinite. एक finite number के लिए ये चीज जो है वो यहाँ पे true है. तो अब हमें इसके moment generating function के बारे में बात करना. So moment generating function is nothing but a function by which we can easily derive the mean and variance. So it is a generalized term जो कि इस पूरी चीज को एक ऐसा form देता है जिससे कि हम उससे mean और variance जो है वो बिल्कुल easily without any derivation हम कर सकते हैं, simple simplify करके कर सकते हैं. So basically moment generating function is mathematical expectation of e to the power x t. So yahan se hum baat karte hain, what is the mathematical expectation. So basically we have a mathematical expectation and the definition. Okay, mathematical expectation, and it is nothing but isko aisa bhi likha jata hai mxt. Okay, x is a random variable and it is a function of t, and it is nothing but a mathematical expectation e of xi and t. Basically the definition of the binomial distribution is nothing but n c xi p power xi q power n minus xi into, isko hum yahan pe multiply kar denge, to e to the power xi into t. So basically we can write here, it is nothing but a n, and we can write as mathematical expectation. Or isko chalo ek bar ek kaam karte hain, isko is type se likh dete hain. We just basically hum ek generalized form iska banane ki koshish kar rahe hain. So it is nothing but n c x i p power x i and e to the power x i into t. So basically it is nothing but p into e to the power t, and it is its power is xi and p power n minus xi. एक काम यहाँ से भी कर सकते हैं कि q जो है उसमें से xi को निकाल के उसको नीचे ले कर p into e to the power t upon q whole power xi भी आप लिख सकते हैं, no problem. It is the generalized form, it is the general term जिसको हम यहाँ पे क्या कह देंगे, इट इज द बेसिकली बाइनोमियल एक्सपेंशन, एंड इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं e of xi t into p. Is the mathematical expectation or moment generating function. Now by the help of this we can calculate the mean and variance, but how?
all we have to expand this function with respect to E. Okay, so we can write here the moment generating function mxt is nothing but this. Okay, so ncx हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे e t x i को हम यहाँ पे basically आप एक काम कर सकते हैं, ये जो लिखा है इसको आप expand कर देंगे, so it is nothing but 1 plus x i into t plus x i into t power 2 upon 2 factorial plus x i into t power 3 upon 3 factorial, it is the e power x series. Okay, now the next term is nothing but n c x i p power x i q power n minus x i. So basically here हम क्या कर सकते हैं को मल्टीप्लाई कर देंगे अंदर, तो ये हो जाएगा m x t is equals to मल्टीप्लाई करने पे ये हो जाएगा n c x i p power q x i p power x i q power n minus x i. यहाँ पर आपको मिलेगा समीशन. ओके, लाइक समीशन इज हेयर, सॉरी फॉर दैट, यहाँ से मैंने समीशन छोड़ दिया. वैसे समीशन रहेगा ना इसके साथ बाइनोमियल एक्सपेंशन, यहाँ नहीं आएगा बट यहाँ पे समीशन आएगा. तो समीशन इज ऑलवेज देयर, यहाँ पर नहीं, इट इज द सीरीज समीशन यहाँ पर आएगा, इट इज होल थिंग इज इन ए समीशन. ओके, सो नाउ बेसिकली यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, इस पूरे को वन से मल्टीप्लाई किया. नाउ whole things get multiplied with xi into t and n t xi p power xi q power n minus xi similarly so on. तो इसका एक सिंपल सा मीनिंग ये होता है कि जब भी आप डिफरेंशिएशन करेंगे डिफरेंशिएट विद रेस्पेक्ट टू t एट t इक्वल जीरो, इट मीन्स ओरिजिन पे, सो वो आपको हमेशा मीन देगा, मैथमेटिकल एक्सपेक्टेशन दैट इज म्यू. तो this is equation number 1 on differentiating equation 1 with respect to t at t equals 0. ye important hai, to hum agar iska differentiation karte hain to mx t is equals to the first thing is with respect to t karan, first thing is a constant, so 0 plus yahan par is t ko bahar le aayenge to t 1 ho jayega, it is nothing but summation xi equals 1 to n and xi e p power xi q power n minus xi and the next term is nothing but yahan pe aa jayega aapke paas mein this term and this term will be 2t upon 2 factorial and it is the summation of xi equals 1 to n and also you can write xi equals to from 0 to 1, यहाँ पे भी आप 0 to 1 लिख सकते हो, उसको फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि वो x मल्टीप्लाई में है, 0 जो है वो क्या हो जाएगा, like मल्टीप्लाई होने पे वो 0 हो जाएगा. बेसिकली यहाँ पर क्या होगा, आगे सेम चीज आ जाएगी, xi स्क्वायर आएगा यहाँ पे p ऑफ xi q ऑफ n माइनस, तो ये 2 फैक्टोरियल इससे कैंसिल हो जाएगा और ये चीज आपके पास में आ जाएगी. बट नाउ वी वॉन्ट टू कैलकुलेट एट t इक्वल्स 0, t इक्वल जीरो पे हायर ऑर्डर में सब में t आएगा तो ऑल दीज टर्म्स जीरो, जितनी भी हायर ऑर्डर की टर्म होगी जिनमें t आएगा, ठीक है, इट इज द इंडिपेंडेंट फ्रॉम t. बेसिकली द म्यू इज नथिंग बट समीशन ऑफ एक्स आई इक्वल जीरो टू n एक्स आई पी ऑफ एक्स आई पी पावर एक्स आई एन माइनस एक्स एंड इट इज द जनरल थिंग, इसको हमने हमारे प्रीवियस वीडियो में पूरा डिराइव किया है एंड इसका वैल्यू आपको n इंटू पी मिलता है, इट इज नथिंग बट अ मैथमेटिकल. इसको कैसे डिराइव करना है, बस कुछ नहीं करना, सिंपल थिंग इज हियर, आई हैव लिविंग टर्म n n n c x, ओके हियर इज आल्सो n c x, सॉरी फॉर दैट, n c x i टर्म इज हियर, आल्सो n c x i टर्म इज हियर एंड n c x i टर्म इज हियर. ओके, सो इस एन सी एक्स आई टर्म को आप ओपन करेंगे और वो इस टाइप से ओपन होगा, एन फैक्टोरियल अपॉन एक्स फैक्टोरियल एन माइनस एक्स फैक्टोरियल, ये एक्स फैक्टोरियल को आप ओपन करेंगे इज नथिंग बट एन सॉरी एक्स एक्स माइनस वन फैक्टोरियल, दिस एक्स एंड दिस एक्स विल बी लाइक विल गॉट विल गेट कैंसल एंड उससे क्या होगा, आपके पास में जो टर्म बनेगा वो एन
माइनस वन में चला जाएगा। ये जो पूरा फैक्टोरियल होगा ये फैक्टोरियल एन माइनस वन सी एक्स आई माइनस वन में हो जाएगा। तो अगर आपको देखना है तो हमारा प्रीवियस वीडियो पूरा देख सकते हैं, उसका वैल्यू ये आएगा। दिस इज द मीन, इस टाइप से मीन कैलकुलेट कर सकते हैं। नाउ टू फाइंड द वेरियंस, वेरियंस इज नथिंग बट सिग्मा स्क्वायर। सिग्मा स्क्वायर इज नथिंग बट ई ऑफ ए, सिग्मा स्क्वायर इज नथिंग बट ई ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस ए, इट इज द ई ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस म्यू स्क्वायर और ई एक्स होल स्क्वायर। ओके, सो दिस द थिंग। नाउ आगे बढ़ते हैं। नाउ वेरियंस इज इक्वल्स टू हेयर द वेरियंस इज सिग्मा स्क्वायर एंड दैट इज नथिंग बट ई इंटू एक्स स्क्वायर माइनस ई एक्स होल स्क्वायर। ओके, सो इट इज नथिंग बट म्यू स्क्वायर। सो सिंपली we have this value, we want to we have to calculate this value e x square. So basically again on differentiating with respect to t at t equals 0, ठीक है, इसी को हम क्या कर देंगे एक बार और हम यहाँ पे t के रेस्पेक्ट में कर देंगे तो हमें इसका वैल्यू मिल जाएगा। इट इज नथिंग बट e ऑफ x स्क्वायर। तो यहाँ से आप देख सकते हैं एक t इसके अंदर रिमेनिंग है, t के रेस्पेक्ट में करेंगे तो वो t1 हो जाएगा ना। इट इज नथिंग बट e टू द पावर एक्स आई इक्वल जीरो एंड n एक्स आई होल स्क्वायर n c एक्स आई p पावर एक्स आई q पावर x n माइनस एक्स आई एंड द नेक्स्ट टर्म विल बी, देखो नेक्स्ट टर्म में क्या आएगा, नेक्स्ट टर्म का अगर मैं एक बार डेरिवेटिव करूंगा तो इट विल बी थ्री टी, इट विल बी, देखो एक बार मैं लिख देता हूँ, नेक्स्ट टर्म जो आएगा यहाँ पे इट विल बी थ्री टी स्क्वायर। देखो समीशन में तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स आई क्यूब एंड होल थिंग इज कॉमन एन सी एक्स आई पी पावर एक्स आई क्यू पावर एन माइनस एक्स आई, बट यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री इंटू टू, ये थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा। अब हम इसका एक बार और डेरिवेटिव कर रहे हैं तो ये क्या हो जाएगा टू इंटू टी अपॉन टू एंड इट इज नथिंग बट समीशन ऑफ एक्स आई स्क्वायर सॉरी एक्स आई क्यूब और आगे जो है वो पूरा चीज़ है यहाँ पे सेम हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं हेयर आल्सो वी आर कैलकुलेटिंग दिस वैल्यू एट टी इक्वल्स जीरो। सो अगेन द ऑल द हायर टर्म्स विल बी जीरो, ओके, बिकॉज ऑफ दे आर डिपेंडिंग ऑन द टी एंड इट लाइक दिस टर्म इज नॉट डिपेंडिंग ऑन टी। सो बेसिकली ड्यू टू दिस इसको भी हमने डिराइव कर रखा है और इसका जो वैल्यू आपको मिलेगा वो मिलेगा आपको यहाँ पे म्यू प्लस एन एन माइनस वन पी स्क्वायर एंड पी प्लस क्यू पावर एन माइनस टू, बेसिकली इट इज वन। ओके, सो ड्यू टू दिस ई पावर एक्स स्क्वायर एंड इट इज नथिंग बट म्यू एन एन माइनस वन पी स्क्वायर, क्योंकि पी प्लस क्यू इक्वल्स टू वन होता है, बाइनोमियल एक्सपेंशन से आपको ये चीज़ मिलेगी। ये मैं जस्ट आपको एक आइडिया दे रहा हूँ कि किस टाइप से हम इसको डिराइव कर सकते हैं, ठीक है। हमको बस मेन चीज़ ये पता होनी चाहिए what is the moment generating function and what is the use of moment generating function. By using this we can easily calculate the value of the mean and variance. Okay, so mu is nothing but n into p plus n n minus 1 p square. Ab isko simplify kaise karenge, variance is nothing but np plus n n minus 1 p square minus n square p square, because of that mathematical expectation of x square and mathematical expectation of x whole square. इट इज द वेरियंस, इससे हम कैलकुलेट करेंगे तो वेरियंस आपको एन पी क्यू मिलेगा। इट मीन्स एन पी वन माइनस पी इसका वैल्यू आ जाएगा क्योंकि ये पी प्लस क्यू यहाँ पे क्या होता है वन होता है। इस टाइप से हम यहाँ पे मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन की हेल्प से बिल्कुल ईजिली ये सारे चीजें यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। तो आई होप आपको पूरा टॉपिक जो ये मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन है बेसिकली वो होता क्या है वो समझाने के लिए मैंने आपको पूरा एक्सप्लेनेशन दिया है इसका। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो, कीप वॉचिंग एमएस मैथ एंड इसी टाइप के फॉर मोर वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, बाय बाय।